So good morning to all. Welcome to this session for final year civil engineering batch. And now with this end of this corona pandemic, now from last 6 months we are at home, and now we have to enter into again our regular day-to-day life in slow way. So as per whatever the directions will be released by the UGC, AICT or Government of Maharashtra or Sant Gadgil Bommar or Amravati University, now we have to again start our working as an academic institution. So now today's topic is now the project work for engineering student. Now in final year, whatever the rules or whatever the strategy was decided by Amravati University or UGC or AICT, accordingly, now Department of Civil Engineering will conduct our academic. Now, in that respect, college has already taken the initiative on Vidarbha Youth Welfare Society level. We have started the new initiative for flipped classroom mode, where PRM.edu.tech was our Moodle platform, now which is available on mobile also. And through that, we have also made the collaboration at the society level for Cisco WebEx platform. And through that, now our all other colleges, means all 40 colleges of Vidarbha Youth Welfare Society, they have started their Moodle learning, online learning platform for the students. And if you know that, so AICT has also initiated from last 2 years, they have started exploring this facility for online learning. And thereby you are knowing that many of the students may have completed some of the courses, which are particularly on the SWAYAM platform or through NPTEL. Last year, our 2-3 students have made the top in Amravati University or in some of the courses. Our college students are the topper in all nation. So for specific courses, you can enhance your skill through the SWAYAM or NPTEL port. Now on this, after this corona pandemic, now again this new era was begun. And most of the colleges are now going in flipped classroom mode. And there we have also prepared as a engineering institution. So आपने अभी PRM.edu.tech ये जो हमारा Moodle platform है, इस पे सभी को मैं आशा करता हूँ कि login मिल चुके होंगे और सभी students अपना जो भी learning है उस पे इन्होंने start किया होगा, कुछ लोगों ने नहीं किया होगा, कुछ लोग करने वाले होंगे, या you are not utilizing, all of these cases may be there. But as an head of the institute, I want to just highlight few of the things, and for that this is the meeting today. It was organized, and in again next 2-3 meetings will be coming for you as a final year students, because now it is very much important that for your final year, whatever the remaining things are there, that could be get completed, and by the end of this academic session 2020-21, you should be able to get a degree with some of the enhancement. So as you know that in last year we have started the initiation of mini project, and some of the batches they have contributed their time with their faculty member, and they have started preparing for some of the mini project work. But it could be it could not have been completed by the March this year. But now as a part of the syllabus, now it is one of the compulsory subject to you, that is project and seminar. So from last 2-3 years, this process of project and seminar was very specific, and it is well designed, and it is good to work for this project work. So in this respect, before going for this project work sharing and how that project work will begin and how you will complete and how you make submission, I want to just highlight that now from पिछले 15 दिनों से हमारी कई सारी फैकल्टी है जो ऑनलाइन क्लासेस लेने के लिए हमारे सिस्को वेबएक्स के प्लेटफॉर्म को यूज कर रहे हैं, कुछ लोग जूम को भी यूज कर रहे हैं, और कई सारी नोट्स वगैरह सबके लिए प्रिपरेशन शुरू है फैकल्टी का. मेनी ऑफ द फैकल्टीज दे आर डूइंग वीडियो लेक्चर रिकॉर्डिंग्स, बट ऑल दिस इट इज सीन दैट वट एवर द माई एक्सपीरियंस वॉज देयर, स्टूडेंट्स आर नॉट यूटिलाइजिंग ऑल दिस फैसिलिटीज वॉट वी आर एक्सपेक्टिंग. तो काफी सारे स्टूडेंट्स ने अभी तक की भी इन फैसिलिटी को एक्सप्लोर करना शुरू नहीं किया, खुद के लिए यूटिलाइज करना शुरू नहीं किया है. तो ये जो अपना ये साल चलने वाला है, यहाँ पर अभी तो अगली नोटिस आने तक का हमारा सब ऑनलाइन मोड में चलेगा, उसके बाद में हम लोग कॉलेज भी ज्वाइन करेंगे,
and then we are in hurry for completion of the practical works, and then again exam and all that that routine will be continued in next 2-3 months. But for all this, मैं students को कुछ चीजें बताना चाहूंगा कि students को अब ये सोचना चाहिए कि ये जो भी हो रहा है, ये ऐसे कई सारे ऐसे उनके जिंदगी में, आपके जिंदगी में ऐसे कई सारे आने वाले क्षण आने वाले हैं जहाँ पे कोरोना के वजह से लॉकडाउन हो गया या फिर और कुछ हो सकता है. इन मार्च आई हैव पब्लिश वन ऑफ द आर्टिकल इन द न्यूज़पेपर और काफी सारे लोगों की मुझे उसके ऊपर प्रतिक्रिया मिली मुझे. उसमें सब में यही था कि अभी हमको इन सब कंडीशन के साथ में जीना सीखना पड़ेगा. और आप लोग, हम लोग ये नहीं बोल सकते अब कि ये ऑनलाइन मोड है या ऑफलाइन मोड है, ये कॉलेज है, कॉलेज हो रहा है नहीं हो रहा है. नाउ एवरी पर्सन हैज टू थिंक अबाउट यूर सेल्फ. हमको खुद के बारे में सोचना चाहिए. और ये मैं स्टूडेंट्स को, सभी को बताना चाहूंगा कि अब ये समय आ गया है कि स्टूडेंट ने खुद के बारे में भी सोचना चाहिए कि व्हाट आई एम डूइंग. और मेरे पास में फिर ब्लेम करने के लिए कई सारी चीजें हो सकती है. इसके पहले तक हो सकता था कि भाई हमको कॉलेज ने नहीं पढ़ाया या गवर्नमेंट ने ये नहीं दिया या सरकार ने वो नहीं दिया या मुझे पेरेंट्स ने ये कुछ अवेलेबल करके नहीं दिया या टीचर ने नहीं पढ़ाया या फिर ट्रेन ने कुछ नहीं दिया और ऐसे कई कारण हम लोग बता सकते थे. लेकिन ये कोरोना लॉकडाउन में हमको ये पता चल गया कि ऐसे जो सारे जो कारण है ये सब हमारे माइंड की उपज है. ये कारण देके हम लोग बच नहीं सकते क्योंकि परिस्थिति अलग होती है और ऐसे कारण देके हम लोग कुछ समय के लिए छुटकारा पा सकते हैं. लेकिन फिर भी हमारे लाइफ को यदि आगे ले जाना है तो आपको जो अवेलेबल रिसोर्सेस है, जो अवेलेबल कंडीशन है, उसमें खुद को सस्टेनेबल बना के रखना पड़ेगा. सस्टेनेबल इन ऑल रिस्पेक्ट, सस्टेनेबल इन फाइनेंशियल पोजीशन, सस्टेनेबल इन सोशल पोजीशन, सस्टेनेबल इन फिजिकल हेल्थ, सो ऑल एंड मोस्ट ऑफ द इम्पोर्टेंट इज सस्टेनेबल इन मेंटल वे ऑल्सो. सो देर आर फ्यू ऑफ द इंसिडेंट्स वेयर फ्रॉम वी कैन लर्न फॉर अवर लाइफ. और हमें ये देखना चाहिए कि ऐसी कोई भी परिस्थिति आ जाए, कितनी भी चेंजेस हो या ऐसा कुछ भी हो जाएगा, फिर भी लाइफ तो चलती रहने वाली है एंड देयर आई हैव टू कम आउट ऑफ दैट एंड मुझे आगे जाना है. ये सोच यदि आप अपने बना के रखते हो तो कई सारे ऐसे प्रॉब्लम्स और फियर्स रहेंगे जो आपके जिंदगी में आएंगे, लेकिन उसको ओवरकम करके हम लोग आगे बढ़ सकते हैं. और इसी चीज को समझ के हमारा जो एकेडमिक्स है उसको आप अच्छी तरह से किस प्रकार से करेंगे, इसके लिए आपको नोटबुक, अभी आपको कई सारे सब्जेक्ट्स के नोटबुक बनाने पड़ेंगे. एज ए फाइनल ईयर स्टूडेंट आई रिक्वेस्ट टू ऑल हियर वन इम्पॉर्टेंट थिंग. यहाँ पे आपको कुछ स्टेप दिख रही है तो मैं सभी स्टूडेंट्स को कहूंगा कि आप, आपके पास में अभी जो आपकी नोटबुक, कैलकुलेटर, पेन, स्मार्टफोन, लैपटॉप, ये सारा रिसोर्सेज आप बराबर आपके पास में अवेलेबल होगा. नहीं होगा तो आपको अवेलेबल रखना पड़ेगा अभी धीरे धीरे. उसके बाद में इंटरनेट कनेक्टिविटी का भी प्रॉब्लम है कई लोगों के पास में, उसके लिए सॉल्व करने के लिए आप कॉन्टेक्ट कीजिए फैकल्टी को, फैकल्टी एडवाइजर को, एचओडी को, और यू कैन टेक द हेल्प ऑफ द पेरेंट्स और यू कैन लर्न फ्रॉम द अदर्स एक्सपीरियंस. एंड वी हैव टू इंश्योर नाउ दिस इज द ऑनलाइन एज. यहाँ पे आपको सारी चीजें ऑफलाइन मोड में नहीं पॉसिबल होगी, कुछ ऑनलाइन आपको करना ही पड़ेगा. और फिर आपके लिए फैकल्टी ने लर्निंग मटेरियल अवेलेबल करके दिया है. कुछ लर्निंग मटेरियल आईआईटी के प्रोफेसर लोगों का भी अवेलेबल है यूट्यूब पे, और देयर आर एनपीटीईएल रिसोर्सेस आर देयर. नाउ स्वयं रिसोर्सेस वाज देयर एंड अगेन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड एआईसीटी दे हैव स्टार्टेड टू मेक ऑल दिस ऑफ द रिसोर्सेस अवेलेबल एट द फिंगर टिप ऑफ द स्टूडेंट. और फिर ये वीडियो कंटेंट के बाद में आपके साथ में जो आपकी फैकल्टी है फाइनल ईयर की, सारी फैकल्टी नाउ दे आर विद यू एज ए मेंटर. आपको किसी भी प्रकार की डिफिकल्टी होती है तो फर्स्ट ड्यूटी इज दैट यू मस्ट कॉन्टेक्ट टू योर फैकल्टी एडवाइजर इन ए फ्रेंडली मैनर एंड डिस्कस योर प्रॉब्लम और डिस्कस योर डिफिकल्टी और यू कैन शेयर योर डिफिकल्टी एंड यू कैन आस्क टू योर फ्रेंड्स और फैकल्टी फॉर सॉल्विंग दैट प्रॉब्लम. तो प्रॉब्लम तो आने वाले है लेकिन प्रॉब्लम को रुक के, वहां से हमको रुक नहीं जाना है, वहां से हट नहीं जाना है. जो लोग प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे वो अपनी जिंदगी को अच्छी तरह से आगे ले जाते हैं. लेकिन प्रॉब्लम का रोना रोके हम लोग वहीं पे स्टॉक हो जा रहे हैं तो उससे आप लोग कहीं जाने वाले नहीं है. दैट थिंग यू हैव टू अंडरस्टैंड. और हमको ये जो हमारी इकोसिस्टम हमने बनाई है PRMCM कॉलेज की तरफ से, PRMEDU.com या .tech वेबसाइट, अपने इस पे जाके हम लोग ऑनलाइन लर्निंग के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं. सो फॉर दैट फ्यू थिंग्स आई वॉन्ट टू हाईलाइट.
So here you must understand that now this is a flipped classroom mode. And from last 2 years also AICT is talking about the flipped classroom mode. यहाँ पे ज्यादातर जो भी आप लोग अभी प्रिपरेशन करते थे वो सारी प्रिपरेशन ऐसी होती थी कि हमने लेक्चर दे दिया, आपने सुन लिया, आपको पूछा कि कुछ क्वेश्चन है क्या, तो आप तो बोलेंगे कि कुछ भी क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन पूछेंगे तो आपको लगता है कि भाई फैकल्टी हंसेंगी या स्टूडेंट हंसेंगे और मेरा नॉलेज कम है, ऐसा दिखेगा लोगों को, तो हमने क्वेश्चन पूछना बंद कर दिया। और इसके वजह से ही जो भी आउटपुट निकल रहा है इसका डायरेक्ट बेनिफिट जो स्टूडेंट को मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। लेकिन वो डायरेक्ट बेनिफिट लेने का काम है स्टूडेंट का। और ये जो एडवांटेज है ये अभी ऑनलाइन मोड में हम लोग इंटरएक्टिविटी बना के भी कई सारी चीजें हो सकती है यहाँ पे, जहाँ पे एडवांटेज आपको मिल रहा है। एंड दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड कि मैं आप सभी लोगों को चाहूंगा कि आप फ्लिप क्लासरूम मोड क्या है और इसमें एक स्टूडेंट अपना क्लासरूम का लर्निंग के अलावा किस प्रकार से अपने को ग्रो करने के लिए यूटिलाइज कर सकता है रिसोर्सेस को। सो ऑल दिस स्ट्रेटेजी यू मस्ट अंडरस्टैंड एज ए फाइनल ईयर स्टूडेंट। आई विल नॉट एक्सप्लेन इट हियर बट यू आर वेल लर्न और आप लोग इंटरनेट वाले स्टूडेंट्स हो, आपको सभी चीजें पता है कहाँ से रिसोर्सेज पता करना है। सो आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू दैट यू जस्ट गो फॉर द फ्लिप लर्निंग मोड और वहां पे आप देखिए कि व्हाट इज द गुड थिंग एंड हाउ यू कैन यूटिलाइज दैट। एंड विद दैट योर सजेशंस विल बी वेलकम बाय द डिपार्टमेंट। हम लोग कोशिश करेंगे कि आपका जो ये लर्निंग एक्सपीरियंस हो जितना भी समय के लिए होगा, 5-10-15 दिन के लिए हो या 1 महीने के लिए हो या ऑफलाइन मोड भी हो, बट नाउ वी हैव टू लर्न फ्रॉम ऑल दिस। तो ये फ्लिप क्लासरूम मोड के जो एडवांटेजेस है ये वैसे भी अच्छे है, लेकिन अभी तक का हमने इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया था, लेकिन अभी कोरोना लॉकडाउन के बाद में हमको इस पर ध्यान देने की ज्यादा आवश्यकता है। तो हमको ये सोचना चाहिए कि अभी जो क्लासेस है, अभी हमने सेकंड ईयर और थर्ड ईयर की भी हमारी मीटिंग्स हुई और वो मीटिंग में भी काफी सारे फैकल्टी ने मुझे फीडबैक दिया कि जो स्टूडेंट्स है वो क्लासेस को आ नहीं रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस के लिए या लाइव क्लासेस के लिए स्टूडेंट्स नहीं आ रहे हैं, या फिर मूडल के प्लेटफॉर्म में जो नोट्स वगैरह या कोर्स मटेरियल फैकल्टी ने अपलोड किया है तो वो यूटिलाइज नहीं कर रहे। तो ये सारी चीजों के लिए आज की मीटिंग में हम लोग कुछ चीजें यहाँ पर देखने वाले हैं। सो वन बाय वन आई विल गो विथ माई प्रेजेंटेशन। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वॉन्ट टू जस्ट रिक्वेस्ट दैट ये जो ट्रेंड है स्टूडेंट्स अभी ये काफी सारा चेंज हो चुका है। अभी आपको पता होगा तो कई सारे लोगों की जॉब चली गई या प्राइवेट इंडस्ट्री में जॉब की कमी हो गई, लेकिन आप जब तक ग्रेजुएट हो जाएंगे तब तक ये सारा नॉर्मल हो चुका होगा। लेकिन फिर से यही है कि रेस में वही जीतेगा जो खुद को लंबे रेस का घोड़ा बनाएगा, और लंबे रेस का घोड़ा यदि बनना है तो आपको हर दिन भागने की कोशिश करनी पड़ेगी, हर दिन आपको घोड़े के जैसा खुद को तैयार रखना पड़ेगा, और जब भी आपको समय आ जाए कि अपने को आगे जाना है और हमको कुछ टारगेट पूरा करना है तो आप बिल्कुल हॉर्स पावर के हिसाब से तैयार रहनी चाहिए। और इसके लिए मैं जस्ट रिमाइंडर दूंगा आपको, सेकंड ईयर में मैंने बताया था, कितने लोगों ने फॉलो किया मुझे पता नहीं है, लेकिन आपको मैंने बताया था कि आप सिविल इंजीनियरिंग के जो एडवांस वर्ड्स है, कॉम्प्लिकेटेड टर्म्स है, कंसेप्ट है, उसकी डिक्शनरी बनाओ। नहीं बनाई होगी तो मैं अभी भी आपको बताता हूँ कि ये टेक्निकल डिक्शनरी आपकी खुद की आप बनाना शुरू कीजिए। आप हैंडबुक इस्तेमाल कीजिए, सिविल इंजीनियरिंग का हैंडबुक, जहां पे आपको कई सारे कंसेप्ट है, जहां से आपको सपोर्ट मिलेगा वो कंसेप्ट समझने के लिए। और ये सब करते समय अभी आपके आसपास में कई सारे प्रोजेक्ट्स चालू होंगे, ये मैं हमेशा बताते रहता हूँ सेकंड ईयर में, लेकिन फाइनल ईयर आते आते कई सारे स्टूडेंट्स को भूल जाते हैं। मैंने आपको सेकंड ईयर में बताया था कि आपके आजू बाजू के जो भी कंस्ट्रक्शन शुरू है उसको आप विजिट कीजिए नाउ, बिकॉज दिस इज ऑल दिस इज इम्पोर्टेंट फॉर द स्टूडेंट्स। क्योंकि अभी ये देखा गया है कि इंडस्ट्री में जिसको रहना है, इंडस्ट्री में जिसको अपना करियर करना है सिविल इंजीनियरिंग इंडस्ट्री में, उसको जितना ज्यादा फील्ड का नॉलेज होगा वो जल्दी सक्सेसफुल होता है और उसे एडवांटेज मिलता है उसके लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। और इसके लिए फिर सिविल इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर, सिविल इंजीनियरिंग डिजाइन, सिविल इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स, सिविल इंजीनियरिंग आईएएस कोड, इन सब के बारे में का जो स्टैंडर्ड डाटा है ये आपने कलेक्ट करना चाहिए, इसकी ग्लॉसरी आपने बनानी चाहिए, इसका आपको एकदम वन हैंड आपको रेफरेंस मिल सके, इस प्रकार के आपके रिसोर्सेस आपने क्रिएट करने चाहिए। और ये सारे चीजों से आपको खुद को यदि तैयार करने में अभी से लगेंगे तो आपको इस सब का अच्छा एडवांटेज मिलेगा, और उसके लिए आप अभी कोशिश शुरू करेंगे ऐसा मुझे लगता है। फॉर द सिविल इंजीनियर आपको ये देखना चाहिए, अभी तो
ये जो टेक्नोलॉजी का ट्रेंड है ये इतना जबरदस्त चेंज हो रहा है, तो अभी आपको जो नए कॉन्सेप्ट्स आ रहे हैं सिविल इंजीनियरिंग में, कई सारे एप्लीकेशन आ रहे हैं, अभी आईओटी बेस्ड एप्लीकेशन आ रहे हैं। सो आईओटी बेस्ड एप्लीकेशन, देन बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग बीआईएम, और हमारे कंप्यूटर असिस्टेड रोबोटिक्स का जो इस्तेमाल है वो अभी सिविल इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन में बढ़ रहा है। एंड देर आर न्यू इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज वेयर देर आर प्री फैब बिल्डिंग्स आर देयर, प्री कॉन्क्रीट रेडीमेड यूटिलिटी एलिमेंट्स आर देयर, देन इको फ्रेंडली एनर्जी एफिशियंट बिल्डिंग्स आर देयर, देन सम ऑफ द न्यू कंस्ट्रक्शन मटेरियल वाज नाउ हैड बीन डेवलप्ड इन लास्ट 3-4 years एंड ऑल दे आर नाउ यूटिलाइज अराउंड अस। सो एज ए सिविल इंजीनियर यू मस्ट नो दैट, और ये यदि आपको सारा करना है तो आपको आपका बेसिक पक्का करना पड़ेगा, और इसके साथ में फिर आपका जो भी बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स है, जैसा मैंने आपको बताया था पहले भी, मेजरिंग टेप, कैलकुलेटर, एक इंजीनियरिंग डायरी, उसके बाद में एक प्लम्बर, एक लेवल ट्यूब और एक ट्राई स्क्वायर, ये सारे एकदम इंपॉर्टेंट टूल्स है, और उसके साथ में सिर्फ एक लैपटॉप हो तो एक सिविल इंजीनियर अपने घर पे बैठ के अपना जॉब शुरू कर सकता है। बट फॉर दैट ही हैज टू मेक हिज बेसिक कंसेप्ट क्लियर, ही शुड बी एक्वेंटेड विद द ऑल न्यू एडवांस कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी एंड हाउ दे आर प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेड। उसका एक्सपीरियंशियल लर्निंग जितना आपने ज्यादा किया होगा वो आप अच्छी तरह से इसको आपके यूटिलाइजेशन में ला पाएंगे। एंड फॉर द पर्पज मैं आपको अभी यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहूंगा, जिसके लिए यहाँ पर आपके सामने पोल आने वाला है। तो ये हम लोग जो आगे का लर्निंग अभी होने वाला है, ये लॉकडाउन खुलने के बाद में भी, कॉलेज भी यदि शुरू हो जाएगा फिर भी AICTE और UGC का भी बोलना है कि अभी आपको फ्लिप क्लासरूम मोड यूटिलाइज करना है। इसका मतलब यह है कि जो पहले ट्रेडिशनल सिस्टम थी हमारी एजुकेशन की, उसमें भी चेंज आ जाएगा, और अभी तो नए एजुकेशन जो पॉलिसी है उसके साथ में भी ये सारी चीजें अभी फास्ट चेंज होने वाली है। तो आपकी बैच ऐसी रहेगी कि आपको अभी 3 साल आपने ट्रेडिशनल मोड में किए और आगे का 1 साल आपको फ्लिप क्लासरूम मोड में करना हो सकता है। तो आपको स्क्रीन पे यहाँ पे फ्लिप क्लासरूम मोड के जो एडवांटेजेस है वो दिखाई दे रहे हैं, उसको थोड़ा सा आपने एक्सप्लोर करना चाहिए एंड व्हाट एडवांटेज वी कैन गेन फ्रॉम दैट। सो आउटसाइड द क्लास होने की वजह से आपके ऊपर किसी का ख्याल नहीं है, इट कैन बी ए इंटरेक्टिव वन यदि लाइव क्लासेस हम लोग करते हैं तो। इसके लिए यहाँ पे टीचर का रोल कम हो जाता है और स्टूडेंट का रोल बढ़ जाता है। हियर टीचर विल एक्ट ओनली एज ए फैसिलिटेटर और द ट्यूटर। तो आपकी अभी जिम्मेदारी ज्यादा बढ़ रही है यहाँ पे फ्लिप क्लासरूम मोड में, एंड इन दैट वे इट इज एन फास्टर एक्सेस टू द इंफॉर्मेशन और द नॉलेज। तो यहाँ पे अपना हर एक जो स्टूडेंट है वो अपने अपने पेस के साथ में पढ़ सकता है। जिनको लगता है कि मुझे ये समझ में आ गया तो मैं आगे आगे की चीजें लर्न कर सकता हूँ, जिसको लगता है कि नहीं तो मैं आराम से अपना टाइम लेके उसको रिपीट भी मार सकता हूँ और मैं उसको आगे लर्न कर सकता हूँ। और इसके वजह से दूसरा एक इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट है अभी ये फ्लिप क्लासरूम मोड में जो मुझे ज्यादा पसंद आता है वो है कॉम्प्रिहेंशन। स्टूडेंट का कॉम्प्रिहेंशन जो है वो आज के जो पीढ़ी है उनको ये सारी जो चीजें पहले से मोबाइल गैजेट और कंप्यूटर और स्क्रीन पे देखने की आदत पड़ चुकी है, और हमारा आपके जीवन का काफी सारा लर्निंग जो है ना वो स्क्रीन टाइम से ही आता है। सो एवरीथिंग इज नाउ रिलेटेड विद द सोशल मीडिया, इंटरनेट, न्यूज मीडिया, टीवी चैनल्स एंड न्यूज़पेपर रीडिंग एंड एप्लीकेशन ऑफ द फॉर्म, ऑनलाइन पेमेंट, ये सारी चीजें ऐसी हो गई कि आज इसमें हमको हमारा ज्यादा से समय स्क्रीन टाइम में जाता है। हम लोग लैपटॉप या मोबाइल के स्क्रीन पे होते हैं और वहां से कुछ तो भी एक्टिविटी करते हैं। अब वो एक्टिविटी फ्रूटफुल भी हो सकती है, प्रोडक्टिव भी हो सकती है, और वो एक्टिविटी टाइम कंज्यूमिंग भी हो सकती है, टाइम वेस्ट भी हो सकता है उसमें। सो बोथ मोड्स आर अवेलेबल, बट ये जो अभी है ये लर्निंग सेंट्रिक एनवायरमेंट है। यहाँ पे लर्नर कितना भी ग्रो कर सकता है और लर्नर के लिए यहाँ पे कई सारी अपॉर्चुनिटीज है, और इसीलिए ये जो लर्निंग मोड है ये कई सारे यूनिवर्सिटीज में वगैरह, तो फॉरेन यूनिवर्सिटी में और बड़े हमारे जो डीम्ड यूनिवर्सिटीज वगैरह है वहां तो कई दिनों से ये शुरू हो चुका है। बट नाउ विद दिस कोरोना पैंडेमिक नाउ ऑल अदर इंस्टीट्यूशंस दे हैव आल्सो अडॉप्टेड दिस फ्लिप क्लासरूम मोड। तो हमको अभी ये फ्लिप क्लासरूम मोड के लिए स्टूडेंट्स का कोऑपरेशन यहाँ पे होना चाहिए। हम लोग तभी अच्छा कर सकते हैं जब स्टूडेंट्स के लिए जो ये जो रिसोर्सेस फैसिलिटीज अवेलेबल होती है कॉलेज की तरफ से, उसको स्टूडेंट यदि यूटिलाइज करेंगे तो ही उसका एडवांटेजेस स्टूडेंट को मिलेगा, कॉलेज को मिलेगा। अदरवाइज ये तो हमारे हैंड से, तो हम लोगों को एज ए ड्यूटी का पार्ट करना ही है। लेकिन इसीलिए मैं ये कह रहा था कि आपको ये जो लर्निंग है ये डे टू डे लर्निंग करना पड़ेगा। एवरी डे
आपने प्लानिंग करना चाहिए कि मैंने आज का जो मेरा स्क्रीन टाइम है मोबाइल पे कितना समय दिया मैंने, मैं एक घंटे मोबाइल पे था या दो घंटे था या लैपटॉप पे मैं कितने घंटे बैठा, और उसमें से कितना समय मैंने मेरा प्रोडक्टिविटी के लिए दिया जिससे मैंने नॉलेज गेन किया या मेरा सिविल इंजीनियरिंग का प्रोफेशन आगे बढ़ाने के लिए मैंने कुछ काम किया या मेरा मैंने कॉलेज का लर्निंग किया, क्लास का लर्निंग किया या प्रोजेक्ट का वर्क किया या फिर कुछ बिजनेस के लिए आप एंगेज होंगे कहीं किसी के साथ में तो उसके लिए आपने समय दिया। सो यू मस्ट नाउ एनालाइज व्हाट इज योर स्क्रीन टाइम। आपको एक काम करना चाहिए, मैं सभी को विनंती करूंगा कि आप दिन भर में टाइम टेबल लिख लीजिए। सुबह आप यदि 7 बजे उठते होंगे तो 7 बजे से 8 बजे तक, 8 से 9, 9 से 10, और ऐसे पूरे 16 घंटे आप जगे है, तो इस 16 घंटे में आपने हर घंटे में 20 मिनट मोबाइल पे दिए और आधा घंटा फिर खाना खाने के लिए दिया। इस प्रकार से बाइफर्केशन करके आपका स्क्रीन टाइम का कैलकुलेशन आप कीजिए और फिर आपको पता चलेगा कि हाउ मच डेली टाइम आई एम वेस्टिंग एंड विच इज नॉट प्रोडक्टिव। तो मैं ये हाईलाइट करना चाहता हूँ कि ये जो स्टूडेंट आपको दिख रहे हैं अभी स्क्रीन पे, ये हमारे 12 स्टूडेंट्स हैं, इन्होंने इस बार एमपीएससी की सिविल इंजीनियरिंग की मेन्स एग्जाम क्रैक की है। इन स्टूडेंट्स से जब मैंने बात किया तो उन्होंने मुझे एक इम्पोर्टेंट चीज बताई कि कुछ लोगों ने मुझे शेयर भी किया कि उन्होंने यही बताया कि सर हमारे जो सिविल इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट है जो 4 साल में हमको पढ़ाए जाते हैं वो सब्जेक्ट यदि उसी समय अच्छे से पढ़े जाए ना तो एमपीएससी इंजीनियरिंग की एग्जाम क्रैक करना एकदम आसान है। लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट्स का क्या होता है कि हम लोग अभी विद्यापीठ की एग्जाम पास करने के लिए सिर्फ बस पढ़ाई करते हैं और एग्जाम के पहले पेपर निकाल लेते और डिग्री मिल जाती है हमको। लेकिन अभी यहां से मैं बता रहा हूं आपको, इसमें से 60% स्टूडेंट ऐसे है कि जिन्होंने उनका जो लर्निंग है वो कॉलेज के साथ में ही कंसेप्ट और डेफिनेशन उन्होंने उस समय अच्छी तैयार की थी। उनका डिसाइडेड था कि मुझे गवर्नमेंट एग्जाम में जाना है, उन्होंने थर्ड ईयर से प्रिपरेशन शुरू कर दिया था उनका और उन्होंने बेसिक कंसेप्ट हर सब्जेक्ट के छोटी छोटी डेफिनेशन और उनके फार्मूले और ये सारा पक्का कर लिया था और इसलिए फिर भी उनको एमपीएससी क्रैक करने के लिए थोड़ा समय लगा, 1.5 साल का समय उनका गया इसकी प्रिपरेशन में कॉलेज के बाद में। और यहां से उन्होंने यही लर्निंग लिया, उनका ये था कि सर हम यदि 3 साल हम अच्छे से पढ़ते थे ना तो हमारे लिए आसान होता था, हमारे 2 साल और ज्यादा के वेस्ट हो गए। तो ये एक्सपीरियंस मैं शेयर करना चाहता हूँ कि आपको अभी देखना चाहिए कि पढ़ने का समय जो होता है वो स्टूडेंट लाइफ में ही होता है। स्टूडेंट लाइफ के बाद में आपके लिए कोई आपको बोलेगा नहीं कि आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट याद करना है करके, लेकिन बाद में फिर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स हो जाएगी कि मुझे अब ये करना ही है बोलो तो करना ही है करके। और इसके लिए हमारे को भी ये ध्यान में रखना चाहिए कि हमारी जो लिविंग स्टाइल है ये कोरोना ने हमको अभी सिखा दिया कि कोरोना के बाद में हमारी लिविंग स्टाइल के पीछे हम लोग पढ़ के कोई फायदा नहीं है। सेल्फ कॉन्फिडेंस हमको बढ़ाना पड़ेगा, हमारा यूनिकनेस हमको समझना पड़ेगा ताकि हमारे आगे की जिंदगी को हम लोग किस प्रकार से आगे ले जा सकते। वो यूनिकनेस नहीं पता चला तो जो आज हम लोग कर रहे हैं वो हमको बर्डन लगता है, पढ़ाई करने के लिए भी बर्डन लगता है या पेरेंट्स ने कुछ बोला ये काम करने के लिए तो वो भी बर्डन लगता है या किसी फैकल्टी ने या पेरेंट ने आपको डायरेक्शन दे दी कि भाई तू ये मत कर ये नहीं कर तो वो बर्डन लगता है क्योंकि अपना सेल्फ यूनिकनेस आपको पता नहीं है। और वो सेल्फ यूनिकनेस पता करके यदि पॉजिटिव एटीट्यूड और हार्ड वर्क के साथ में हम लोग कंटिन्यूस हमारा परफॉर्मेंस बढ़ाने की कोशिश करते हैं, हर दिन आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं विद ऑनेस्टी, तो ऐसे ही लोग जो है ये आगे सक्सेस को प्राप्त कर सकते हैं। और ये सारी चीजें मैंने आपको इसके पहले भी कई बार हाईलाइट की होंगी लेकिन अभी इसके ऊपर फिर से सोचने का समय आ चुका है कि ये लॉकडाउन के बाद में का जो समय है यहाँ पे जो खुद को आगे ले जाने के लिए हर दिन सोचेगा, डेवलपिंग नेचर जो रखेगा, जो अपने टारगेट डिसाइड करेगा कि मेरे फिक्स गोल क्या है, तो वो फिक्स गोल पता होने के बाद में उसका इस्तेमाल हमको हमारी इमेजिनेशन में विल पावर का इस्तेमाल करके हम लोग क्रिएटिविटी के जरिए या कॉपरेटिवनेस के जरिए एकमेक को हेल्प करके एकमेक की हेल्प लेके दूसरों के एक्सपीरियंशियल लर्निंग से उनके लर्निंग सीख के हम लोग खुद को अभी स्ट्रांग कर सकते हैं। खुद को आगे बढ़ाने के लिए हमको खुद के बारे में डेली सोचना पड़ेगा और ये सब सोचने के लिए अभी हमारे पास में समय है। आपका भी ये जो अप्रैल महीने तक का जो भी एकेडमिक सहायता वैसा टाइम टेबल के हिसाब से इस समय के बाद में आपको ये पता चलेगा कि फिर जो हम लोग चीजें आपको बताते हैं कि भाई इंग्लिश कम्युनिकेशन इंप्रूव कर लो, आपकी हैबिट्स अच्छी कर लो, आपके फ्रेंड्स अच्छे रखो, आपकी जो थिंकिंग है उसको आपको स्ट्रांग करना चाहिए, आपको मार्केट के बारे में जीके होना चाहिए आप जिस भी फील्ड से आते हो, तो ये सारी चीजें आपको फिर फाइनल ईयर के बाद में पता चलती कि भाई मैंने इसकी तरफ अभी ध्यान नहीं दिया और बाद में फिर इतना समय निकल चुका होता है कि फिर हम लोग पजल में पड़ जाते कि क्या करना है करके। और ये सबके लिए फिर हमारे लिए ये सब चीजें करना है तो हमको फिर अभी हमारा जो फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट है उस पे आपको टारगेट
करना चाहिए। ये जो हमारा फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट है, ये हमको एडवांस स्किल बेस्ड ट्रेनिंग के लिए प्रेरित करता है, जहाँ पे जिसको लगता है कि मुझे ये नहीं मालूम तो मैं वो प्रोजेक्ट के काम करने के लिए तो भी कम से कम सीख लेता हूँ। फिर कई सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं कि जहाँ पे आपको इंजीनियरिंग डिजाइन अच्छे से सीखने को मिलेगा, विच आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट पिलर ऑफ द सिविल इंजीनियरिंग प्रोफेशन। फिर आपको कई सारे एक्सपर्ट टेक्निकल एडवाइसेस लेने पड़ेंगे अलग अलग फैकल्टी से, अलग अलग एक्सपर्ट से, फील्ड में जाने के बाद किसी स्ट्रक्चर डिजाइनर से, किसी आर्किटेक्ट से। आपको आईएएस कोड रेफर करने पड़ेंगे कुछ सारे, कई सारे, या पुराने रिपोर्ट्स को आपको रेफर करना पड़ेगा, उन्होंने किस प्रकार से काम किया है उसको आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। किस किन चीजों में आप सर्विस बेस्ड टेक्निकल चीजें जो है वर्क बेस्ड उसको हम लोग पूरा कैसे कर सकते हैं, ये सारी चीजें सोचने के लिए एक मौका है हमारे पास में, जो हमारा फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट वर्क होता है। लेकिन इसका दूसरा एक और भी टारगेट है, जो है हमारा इंडस्ट्रियल प्रॉब्लम सॉल्यूशन। जो हम लोग काम कर रहे हैं प्रोजेक्ट, तो वो प्रोजेक्ट हमारा सिर्फ सबमिशन के लिए नहीं होना चाहिए। मेरा हमेशा एक उद्देश्य रहता है कि जो आप लोग प्रोजेक्ट कर रहे हो उससे आप यदि किसी का कुछ छोटा सा प्रॉब्लम सॉल्व करते हो तो वो एडवांटेज हमको ज्यादा मिलेगा। पिछले बार के कुछ स्टूडेंट्स ने उन्नत भारत के कुछ प्रोजेक्ट किए, मेरे ख्याल से 5-6 बैचेस ऐसी थी कि उन्होंने इंडस्ट्रियल के प्रॉब्लम लिए थे और उसके लिए उन्होंने उनका रिसर्च करने की कोशिश किया। कुछ कारणवश उनका मार्च महीने के बाद में कुछ काम पूरा नहीं हो पाया, लेकिन जितना भी काम किया उन्होंने, तो उन्होंने इंडस्ट्री का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए यदि आप सोचते हो तो उसका एडवांटेजेस आपको आगे चल के पेटेंट फाइल करना है, या आपको कुछ आपका खुद का एंटरप्रेन्योरशिप चालू करना है, खुद का कुछ प्रोडक्ट डेवलप करना है, तो प्रोडक्ट डेवलपमेंट और टेस्टिंग के लिए भी ये जो प्रोजेक्ट का वर्क आप करने वाले हो इस बार, उसके लिए आपको एडवांटेज मिलेगा। ये सारी चीजें करने का मौका आपको फाइनल ईयर के प्रोजेक्ट के साथ में मिलता है।